मित्रों, आज आपकी सेवा में सप्तम सर्ग परमवीर प्रताप संतोष कुमार सिंह जी द्वारा लिखित जो रचना है, कालजयी रचना है, उसको लेकर मैं आई हूँ। और इस कविता के जो मैंने पूर्व में सर्ग आपकी सेवा में 6 प्रस्तुत किए, उनको आपका बहुत अधिक प्रेम मिला। उसके लिए लाख लाख आप लोगों को कोटि कोटि में धन्यवाद प्रेषित करती हूँ। दोस्तों, कुछ परिस्थितियां पारिवारिक, जैसे मेरे बच्चे का एक्सीडेंट हुआ और उसको 3 महीने के लिए पैर बिल्कुल ज़मीन पर नहीं रखना है, जिसके कारण मैं ये अंतिम सर्ग आप लोगों के लिए नहीं ला पाई। तो संतोष प्रताप सिंह जी को शत नमन, परमवीर प्रताप जी को, राजपूतों को, मेवाड़ की जनता को शत नमन करते हुए आपकी सेवा में प्रस्तुत करती हूँ मैं सप्तम सर्ग, जो इस प्रकार से है। हल्दी घाटी की माटी पर युद्ध भयानक बंद हुआ, मिली पराजय मान सिंह को, सेना का विध्वंस हुआ। मिली पराजय मान सिंह को, सेना का विध्वंस हुआ। विजय पताका फहर रही है, हुआ प्रफुल्लित जन जन भी। विजय पताका फहर रही है, हुआ प्रफुल्लित जन जन भी। गर्वित होकर देख रहा है मातृभूमि का कण कण भी। किंतु नई रणनीति बनाकर अकबर ने एक चाल चली, मेवाड़ी सेनाएं उसमें एक एक कर चली गईं। मेवाड़ी सेनाएं उसमें एक एक कर गईं चली। देखिए, राजपूत बहुत ईमानदार और अपने उसूलों के पक्के होते थे, लेकिन ये जो मुगल थे, इसने फिर से षड्यंत्र किया और देखिए किस तरीके से आगे मेवाड़ी सेनाएं उसमें चली जाती हैं। मित्रों, आज आपकी सेवा में सप्तम सर्ग परमवीर प्रताप संतोष कुमार सिंह जी द्वारा लिखित जो रचना है, कालजयी रचना है, उसको लेकर मैं आई हूँ। और इस कविता के जो मैंने पूर्व में सर्ग आपकी सेवा में 6 प्रस्तुत किए, उनको आपका बहुत अधिक प्रेम मिला। उसके लिए लाख लाख आप लोगों को कोटि कोटि में धन्यवाद प्रेषित करती हूँ। दोस्तों, कुछ परिस्थितियां पारिवारिक, जैसे मेरे बच्चे का एक्सीडेंट हुआ और उसको 3 महीने के लिए पैर बिल्कुल ज़मीन पर नहीं रखना है, जिसके कारण मैं ये अंतिम सर्ग आप लोगों के लिए नहीं ला पाई। तो संतोष प्रताप सिंह जी को शत नमन, परमवीर प्रताप जी को, राजपूतों को, मेवाड़ की जनता को शत नमन करते हुए आपकी सेवा में प्रस्तुत करती हूँ मैं सप्तम सर्ग, जो इस प्रकार से है। हल्दी घाटी की माटी पर युद्ध भयानक बंद हुआ, मिली पराजय मान सिंह को, सेना का विध्वंस हुआ। मिली पराजय मान सिंह को, सेना का विध्वंस हुआ। विजय पताका फहर रही है, हुआ प्रफुल्लित जन जन भी। विजय पताका फहर रही है, हुआ प्रफुल्लित जन जन भी। गर्वित होकर देख रहा है मातृभूमि का कण कण भी। किंतु नई रणनीति बनाकर अकबर ने एक चाल चली, मेवाड़ी सेनाएं उसमें एक एक कर चली गईं। मेवाड़ी सेनाएं उसमें एक एक कर गईं चली। देखिए, राजपूत बहुत ईमानदार और अपने उसूलों के पक्के होते थे, लेकिन ये जो मुगल थे, इसने फिर से षड्यंत्र किया और देखिए किस तरीके से आगे मेवाड़ी सेनाएं उसमें चली जाती हैं। किया नेतृत्व युद्ध का अकबर ने खुद आकर के, स्वयं किया नेतृत्व युद्ध का अकबर ने खुद आकर के। घाटी छोड़ भिड़ी सेनाएं मैदानों में जा करके, घाटी छोड़ भिड़ी सेनाएं मैदानों में जा करके। वीर समर में अपना साहस दिखा रहे थे, बढ़ चढ़ के मातृभूमि के लिए शीश ने चरण चढ़ाते। बढ़ चढ़ के हल्दी घाटी में अति कौशल दिखलाया था वीरों ने, क्षण में रिपु प्राण लिए थे वीरों की शमशीरों ने। एक एक ने काट लिए थे शत अरिके मुंड वहाँ, बनी रक्त की झील समर में रुंड यहाँ और मुंड वहाँ। आज़ादी के दीवानों को समझ न आई चालाकी, आज़ादी के दीवानों को समझ न आई चालाकी। रिपु ने चाल चली थी अपनी, छोड़ अरावली की घाटी। मैदानों में ले आया था मेवाड़ी सब वीरों को, मैदानों में ले आया था मेवाड़ी सब वीरों को। भाले और तलवार चलावे, भील चलावे तीरों को, भील चलावे तीरों को। किया नेतृत्व युद्ध का अकबर ने खुद आकर के, स्वयं किया नेतृत्व युद्ध का अकबर ने खुद आकर के। घाटी छोड़ भिड़ी सेनाएं मैदानों में जा करके, घाटी छोड़ भिड़ी सेनाएं मैदानों में जा करके। वीर समर में अपना साहस दिखा रहे थे, बढ़ चढ़ के मातृभूमि के लिए शीश ने चरण चढ़ाते। बढ़ चढ़ के हल्दी घाटी में अति कौशल दिखलाया था वीरों ने, क्षण में रिपु प्राण लिए थे वीरों की शमशीरों ने। एक एक ने काट लिए थे शत अरिके
मुंड वहाँ, बनी रक्त की झील समर में रुंड यहाँ और मुंड वहाँ। आज़ादी के दीवानों को समझ न आई चालाकी, आज़ादी के दीवानों को समझ न आई चालाकी, रिपु ने चाल चली थी अपनी छोड़ अरावली की घाटी। मैदानों में ले आया था मेवाड़ी सब वीरों को, मैदानों में ले आया था मेवाड़ी सब वीरों को, भाले और तलवार चलावे भील चलावे तीरों को, भील चलावे तीरों को। पर मुगलों की तोप अचानक उगल उठी है अंगारे, पर मुगलों की तोप अचानक उगल उठी है अंगारे, वक्ष स्थल पर गोले लगते प्राणों को जो संहारे, वक्ष स्थल पर गोले लगते प्राणों को जो संहारे, तोपों की गर्जन से सारी भूमि वहाँ की थर्राई, पर मेवाड़ी सेना किंचित पीछे पग नहीं धर पाई, पीछे हटने से वीरों की कीर्ति कलंकित हो जाती, कायरता को देख देख कर मातृभूमि भी शर्माती। एक और सम्मान देश का, एक और तोपों की ज्वाला, एक और कायरता मस्तक, दूजी और काल विकराल, पर दोनों में आज एक को करना है स्वीकार उन्हें, बन जाना है कायर उनको या कुर्बानी मिले उन्हें। किंतु नहीं सीखा था हटना, सीखा सदा मौत से प्यार, किंतु नहीं सीखा था हटना, सीखा सदा मौत से प्यार। वीरता मिटता वीर देश के हित में, पीठ दिखाना कब स्वीकार, मिटता वीर देश के हित में, पीठ दिखाना कब स्वीकार। इसीलिए सब वीर समर में आगे ही बढ़ते जाते, काट काट कर अरिगर्दन को स्वयं वहां मिटते जाते। दुश्मन की तोपों के सम्मुख शस्त्र सभी बेकार हुए, खड्ग तीर तलवार हाथ ले वीर सभी लाचार हुए। आज़ादी के दीवानों को भूल कर तब एहसास हुआ, फिर पछताए हुआ न कुछ भी, व्यर्थ उन्हें संतोष हुआ, व्यर्थ उन्हें संताप हुआ। घाटी में तोपें असफल थी, मैदानों में अब तलवार, घाटी में तोपें असफल थी, मैदानों में अब तलवार, वीरों का बलिदान हो रहा, तोपें करती अति संहार। देशभक्त पर हटे न पीछे, पीछे हटना था धिक्कार, स्वयं मिट गए वीर छात्रवर, मिटा नहीं जननी से प्यार, स्वयं मिट गए वीर छात्रवर, मिटा नहीं जननी से प्यार। इसीलिए इस युद्ध क्षेत्र में सफल हुई रिपु की सेना, इसीलिए इस युद्ध क्षेत्र में सफल हुई रिपु की सेना। चित्तौड़ रहा परतंत्र आज भी, असफल हुई नपति सेना, असफल हुई नपति सेना। राणा अब मजबूर हुए हैं खोकर के निज कटक वहाँ, खोज रहा है अरिदल उनको कभी यहाँ और कभी वहाँ। बिना देश के सेना भक्तियों, बिना सेना के देशभक्तियों शक्तिहीन लाचार हुआ, बिना सेना के देशभक्तियों शक्तिहीन लाचार हुआ। निर्वासित जीवन जीने को हाय सिंह मजबूर हुआ, निर्वासित जीवन जीने को हाय सिंह मजबूर हुआ। रानी और अमर सिंह संग में बेटी माता साथ लिए, रानी और अमर सिंह संग में बेटी माता साथ लिए। जंगल जंगल भटक रहे हैं, सौ सौ दिल में घाव लिए, जंगल जंगल भटक रहे हैं, सौ सौ दिल में घाव लिए। कभी यहाँ पर कभी वहाँ पर छिपे गुफाओं के अंदर, कभी यहाँ पर कभी वहाँ पर छिपे गुफाओं के अंदर। बच्चे डरते देख देख कर भालू तेंदू और बंदर, बच्चे डरते देख देख कर भालू तेंदू और बंदर। कभी भूख में कभी प्यास में हाय उन्हें रहना पड़ता, मुगल सैनिकों के दिखने पर तुरंत उन्हें छिपना पड़ता। कई बार तो पका पकाया भोजन वहीं छूट जाता, कई बार तो पका पकाया भोजन वहीं छूट जाता। भूखा देख हाय बिटिया को धीरज क्षणिक टूट जाता, भूखा देख हाय बिटिया को धीरज क्षणिक टूट जाता। प्यास से मुरझाई सी होती बिटिया रानी जब, गोदी उठा लगाते हृदय करुणा उठा देते राणा तब। फटे पुराने वसन देख कर टीस उठे उनके हृदय। देखिए अपनी बच्ची के, अपनी रानी के और अपनी माता के जो फटे पुराने वस्त्र थे उनको देखकर राणा का मन कैसे व्यथित होता है। फटे पुराने वसन देखकर टीस उठे उनके हृदय, उन वस्त्रों के छिद्रों से भी सीरन देता तीव्र मलय। नीरव निशा में किरणें चहूं और बिखरती शशि की, नीरव निशा में किरणें चहूं और बिखरती शशि की। जर्जर साड़ी में लिपटी कोई व्यथा देखती पति की, जर्जर साड़ी में लिपटी कोई व्यथा देखती पति की। वह ठंडी निशा सभी को कपकपी तीव्र देती है। बिटिया माँ की गोदी में हाय सुबक सुबक रोती है, बिटिया माँ की गोदी में हाय सुबक सुबक रोती है। जब सभी विश्व सो जाता
था जगता एक ही प्राणी, सो जाओ तुम भी कुछ पल, कहती थी उठ उठ रानी। पर निद्रा जाने उनसे क्यों कोसों दूर भागी है, वो आती आँखों कैसे, वह सागर झील बनी है। वह आहें भरते रहते दे दोष मुगल शासन को, वह तिल तिल जला रहे थे उस स्वाभिमान के तन को। पाशुद्र तृणों की आहट पल में तलवार उठाते, वो तृण भी उन्हें चिढ़ाकर मारुति के संग भग जाते। वो जो वीर डरा नहीं रण में, वह तृण से क्या डर पाता। जो वीर डरा नहीं रण में, वह तृण से क्या डर पाता। वे से मुरझाई सी होती बिटिया रानी, जब गोदी उठा लगाते हृदय करुणा देते राणा तब। गोदी उठा लगाते हृदय करुणा देते राणा तब। फटे पुराने वसन देखकर टीस उठे उनके हृदय। फटे पुराने वसन देखकर टीस उठे उनके हृदय। उन वस्त्रों के छिद्रों से भी सिहरन देता तीव्र मलय। उन वस्त्रों के छिद्रों से भी सिहरन देता तीव्र मलय। नीरव निशा में किरणें चहुं ओर बिखरती शशि की। नीरव निशा में किरणें चहुं ओर बिखरती शशि की। जर्जर साड़ी में लिपटी कोई व्यथा देखती पति की। जर्जर साड़ी में लिपटी कोई व्यथा देखती पति की। वह ठंडी निशा सभी को कपकपी तीव्र देती है। बिटिया माँ की गोदी में हाय सुबक सुबक रोती है। बिटिया माँ की गोदी में हाय सुबक सुबक रोती है। जब सभी विश्व सो जाता था जगता एक ही प्राणी। जब सभी विश्व सो जाता था जगता एक ही प्राणी। सो जाओ तुम भी कुछ पल, कहती थी उठ उठ रानी। सो जाओ तुम भी कुछ पल, कहती थी उठ उठ रानी। पर निद्रा जाने उनसे क्यों कोसों दूर भागी है। वो आती आँखों कैसे, वह सागर झील बनी है। वो आती आँखों कैसे, वह सागर झील बनी है। वह आहें भरते रहते देश दे दोष मुगल शासन को। वह तिल तिल जला रहे थे उस स्वाभिमान के तन को। पाशुद्र तृणों की आहट पल में तलवार उठाते, वो तृण भी उन्हें चढ़ाकर मारुति के संग भग जाते। वो तृण भी उन्हें चढ़ाकर मारुति के संग भग जाते। जो वीर डरा नहीं रण में, वह तृण से क्या डर पाता। जो वीर डरा नहीं रण में, वह तृण से क्या डर पाता। वह अपने ही पौरुष पर था बार बार झुंझलाता। वह अपने ही पौरुष पर था बार बार झुंझलाता। फिर याद जननी की करके वह पागल सा हो जाता। फिर याद जननी की करके वह पागल सा हो जाता। मैं सोऊं नहीं। वह निकट बुलाकर शिशु को कहते हैं समर कहानी। वह पूछ पूछ उठती है फिर सुना तोतली पानी। हम कब जाएंगे घर को, हम रहे यहाँ पल कब तक। ये घास फूस की लोती हम बता खाएंगे कब तक। कल ही तो एक बिलाऊ ले गया छिना कर लोती। मैं उसको माल बगाती, पल नहीं वहाँ थी सोती। बेटी की बातें सुनकर आ गई हंसी पल भर को। गोदी में उसे बिठाकर समझाया उसके मन को। सच है विद्रूप हंसी हंसता है, वह अत्याचारी शोषक है। मातृभूमि शर्मिंदा सब बने दासता पोषक। वह भोग विलासी है, वह अत्याचारी है। खलकपटी और विधर्मी वह छली भिखारी है। वह छल से शासन करके अब देख रहा है सपने। मैं ही सम्राट कहाऊँ, हो विवश सभी जन झुकने। अब मातृभूमि ही मेरी है हिंदू शेष निशानी। जब तक है मेरा जीवन नहीं सफल होए अभिमानी। कुछ बुदबुद होठों से कुछ मन की श्वासों से, कुछ बुदबुद होठों से कुछ मन की श्वासों से। वह प्रण दोहराते हैं कुछ भीगी आँखों से। हो शीतल रश्मि अरुण की या शशि बरसाए ज्वाला। अम्बुधि हो बिना सलिल के पीयूष कहाए हाला। अम्बुधि हो बिना सलिल के पीयूष कहलाए हाला। पर नहीं झुकेगा मेरा सिर यवन कृत के आगे। दे दोष भले ही दुनिया राणा छुप छुप कर भागे। यह पता नहीं है किसको दुख हरिश्चंद्र पर आया। पर सत्य वचन का व्रत भी था डिगा न कोई पाया। हाँ राजा नल के दुर्दिन थे कितने पीड़ादायक। पर कुंदन बनकर निखरा पाकर दुख की पावक। फिर उनके दिन भी बदले सब कटे दुखों के बंधन। आज़ाद होगा भारत नहीं जननी करेगी क्रंदन।
वह अपने से बतलाते, कुछ मुस्काते हर्षाते, रवि तेज गगन के बादल निस्तेज नहीं कर पाते। यह स्वाभिमान का सिर भी नहीं झुके किसी के आगे, यह स्वाभिमान का सिर भी नहीं झुके किसी के आगे। हो कंटक भरी डगर सब, या स्वयं काल हो आगे, हो कंटक भरी डगर सब, या स्वयं काल हो आगे। विद्रूप हंसी हंसता है वह अत्याचारी शोषक, है मातृभूमि शर्मिंदा सब बने दासता पोषक। वह भोग विलासी है वह अत्याचारी है, खलकपटी और विधर्मी वह छली भिखारी है। वह छल से शासन करके अब देख रहा है सपने, मैं ही सम्राट कहाऊँ हो विवश सभी जन झुकने। अब मातृभूमि ही मेरी है हिंदू शेष निशानी, जब तक है मेरा जीवन नहीं सफल होए अभिमानी। कुछ बुदबुद होठों से कुछ मन की श्वासों से, कुछ बुदबुद होठों से कुछ मन की श्वासों से, वह प्रण दोहराते हैं कुछ भीगी आँखों से। हो शीतल रश्मि अरुण की या शशि बरसाए ज्वाला, अम्बुधि हो बिना सलिल के पीयूष कहाए हाला। अम्बुधि हो बिना सलिल के पीयूष कहलाए हाला, पर नहीं झुकेगा मेरा सिर यवनकृत के आगे। दे दोष भले ही दुनिया राणा छुप छुप कर भागे, यह पता नहीं है किसको दुख हरिश्चंद्र पर आया, पर सत्य वचन का व्रत भी था डिगा न कोई पाया। हाँ राजा नल के दुर्दिन थे कितने पीड़ादायक, पर कुंदन बनकर निखरा पा पाकर दुख की पावक। फिर उनके दिन भी बदले सब कटे दुखों के बंधन, आज़ाद होगा भारत नहीं जननी करेगी क्रंदन। वे अपने से बतलाते, कुछ मुस्काते हर्षाते, रवि तेज गगन के बादल निस्तेज नहीं कर पाते। यह स्वाभिमान का सिर भी नहीं झुके किसी के आगे, यह स्वाभिमान का सिर भी नहीं झुके किसी के आगे। हो कंटक भरी डगर सब, या स्वयं काल हो आगे, हो कंटक भरी डगर सब, या स्वयं काल हो आगे। पत्ते पर रखकर रोटी ले आई तभी रानी, पत्ते पर रखकर रोटी ले आई तभी रानी। वह पति की ओर निहारे ढरकाती दृग से पानी, वह पति की ओर निहारे ढरकाती दृग से पानी। दुख नहीं उसे है इसका मैं वन वन भटक रही हूँ, दुख नहीं उसे है इसका मैं वन वन भटक रही हूँ। मैं रानी होकर फिर भी कंटक पथ घूम रही हूँ, मैं रानी होकर फिर भी कंटक पथ घूम रही हूँ। नहीं बच्चे देख रही हूँ, नहीं पति को देख रही हूँ, हाँ जंजीरों में जकड़ी मैं जननी देख रही हूँ। तभी पदचाप किसी का था खानों से टकराया, वह छोड़ भगी थी रोटी जैसे अर छिप कर आया, वह छोड़ भगी थी रोटी जैसे अर छिप कर आया। बच्चे को गोद उठाकर है झटपट भागी रानी, बच्चे को गोद उठाकर है झटपट भागी रानी। राणा तलवार उठाकर यूं बोल उठे हैं बानी, राणा तलवार उठाकर यूं बोल उठे हैं बानी। है छिपा उधर क्यों पापी या इधर सामने मेरे, बनकाल खड़ा हूँ तेरा मैं प्राण हरूंगा तेरे, बनकाल खड़ा हूँ तेरा मैं प्राण हरूंगा तेरे। यह ललकार सुनी जब था भगा शशक झुरमुट से, क्यों बार बार भ्रम होता था कह उठा भूप निज मन से। पूत पुत्र वधु न जनती है, पूत पुत्र वधु जनती है, कुल सूर्य कोख अपनी से, कुल सूर्य सुकोख अपनी से। बढ़ गई प्रसव की पीड़ा दुख पाकर सघन बनी से, दुख पाकर सघन बनी से। है नहीं थे जितने सैनिक उनके थे जितने भील वहाँ पर, गोरिल्ला युद्ध करें वो मिलते थे मुगल जहाँ पर। उस भूदर की चोटी पर जब दिखते मुगल सिपाही राणा वीरों को लेकर, तब डटकर करें लड़ाई। वो मुगल जिधर भी भगते राणा के सैनिक मिलते, निकट मृत्यु को अपनी टहनी जो तन तन कपते। वो अपनी कोशिश करते उतने ही असफल रहते, वो अपनी कोशिश करते उतने ही असफल होते, पर नहीं अधीन कर पाए राणा के जीवित रहते, पर नहीं अधीन कर पाए राणा के जीवित रहते। विष बुझे हुए तीरों से रिपु सैनिक कंपते ठरथर, विष बुझे हुए तीरों से रिपु सैनिक कंपते ठरथर। नहीं तोप यहाँ पर चलती सब कटक भरी भगी डर डर कर, जो रुके यहाँ पर कुछ दिन वह भूखे ही मर जाते। जब जल को होंठ लगाते वह जल में भी विष पाते। मजबूर हुआ यूं अकबर असफलता पग पग पाके, अब चाल संधि की चल लूं पुनः एक बार खुद जाके। हाँ किंतु उधर विधना ने एक नया खेल है खेला,
हाँ, किंतु उधर विधना ने एक नया खेल है खेला। राणा मृत्यु शैया पर हैं, बाहर व्याकुल जनमेला। राणा मृत्यु शैया पर हैं, बाहर व्याकुल जनमेला। यह गुफा धन्य है कितनी जिसमें जनराज रहा है। यह गुफा धन्य है कितनी जिसमें जनराज रहा है। यह पुण्य भूमि है कितनी जिसने यह वीर जना है। यह पुण्य भूमि है कितनी जिसने यह वीर जना है। वह भील धन्य है कितने जहाँ रहता धर्म पुजारी। वह भील धन्य है। नयन बने जसवारिद, दो पलकें बनी किनारा। फिर उसके जीर्ण वसन को है भिगो रही जलधारा। भूत अमर सिंह के मस्तक थी उभर रही रेखाएं। वह विचलित टहल रहा है कुटिया के दाएं बाएं। कुछ गिरी के भील वहां पर चिंता से ग्रस्त खड़े हैं। कुछ मांग रहे हैं मनौती, कुछ शिल्प समान बने हैं। भामा का दिया हुआ धन नहीं काम तनिक भी आया। सेना को करे संगठित पर समय बदल कर आया। फिर अर्ध खुले नयनों से वह सुत को देख रहे हैं। हाँ, जंजीरों में जकड़ा चित्तौड़ सौंप रहे हैं। चित्तौड़ सौंप रहे हैं। चित्तौड़ भूमि के रिपुका तू नामो निशान मिटाना। चित्तौड़ भूमि के रिपुका तू नामो निशान मिटाना। बनदास कभी मत जीना, माता पर शीश चढ़ाना। माता पर शीश चढ़ाना। इतना कहकर श्वासों ने है बंद किया स्पंदन। इतना कहकर श्वासों ने है बंद किया स्पंदन। धीरज की गगरी छलकी कर उठे सभी जन क्रंदन। धीरज की गगरी छलकी कर उठे सभी जन क्रंदन। अरुण अब खो गया है सांझ के आकाश में, पर प्रकाशित हो रहा जन जन के ही और श्वास में। घन घोर हाहाकार भू पर हो रहा है, हो रहा है। मेवाड़ का हर फूल उपवन रो रहा है, रो रहा है।
सिसकियाँ आ रही हैं नद्य पर्वत और गांव से। अरे कांपता था भागता था सिर्फ उसकी छाँव से। बालकों सा रो रहा है मेवाड़ भूखा प्राण हर। विचलित गलियां हो रही हैं रो रही है हर डगर। ऐसा नहीं भारत महीं पर आज कोई लाल होता। ऐसा नहीं भारत महीं पर आज कोई लाल होता। दासता की गंदगी में हिंदुत्व का क्या हाल होता। दासता की गंदगी में हिंदुत्व का क्या हाल होता। मिली है जीत अब किसको बता दो आज रण में। झुका पाया है शीश उसका बता दो कौन रण में। मिली है जीत अब किसको बता दो रण में। झुका पाया है शीश उसका बता दो कौन रण में। महान था बलवान था योद्धा बड़ा विकराल था। महान था बलवान था योद्धा बड़ा विकराल था। कांपता था अरे समर में कैसा भयानक काल था। साथ चेतक हाथ भाला रिपु प्राण वह हरता गया। साथ चेतक हाथ भाला रिपु प्राण वह हरता गया। कटता गया अरे मरता गया है टाप से कुचला गया। कटता गया अरे मरता गया है टाप से कुचला गया। छोड़कर सबको सिसकता निश्चिंत वह अब सो रहा है। छोड़कर सबको सिसकता निश्चिंत वह अब सो रहा है। देख लेता निज नयन से अकबर हृदय भी रो रहा है। देख लेता निज हृदय से अकबर हृदय भी रो रहा है। रो रहा है कह रहा है आज अकबर शान से। एक ही था भूप हिंदू जो मरा सम्मान से। रो रहा है कह रहा है आज अकबर शान से। एक ही था भूप हिंदू जो मरा सम्मान से।